हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। दोस्तों, जेकेएसएसबी की जितनी भी नोटिफ़िकेशंस निकली है ना, मैं उनके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले तो उन बच्चों के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको अभी वेट कर रहे थे सब इंस्पेक्टर की जो वैकेंसीज इंक्रीज़ करने का ऑर्डर आया था एलजी मनोज सिन्हा जी के द्वारा जो ऑर्डर पास किया गया था वैकेंसी को इंक्रीज़ करने के लिए, वो अभी हो चुकी है। वैकेंसी इंक्रीज़ हो चुकी है। अभी आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन सामने है। पहले ओपन मेरिट में 400 वैकेंसीज थी, अभी 600 हो चुकी हैं। पहले शेड्यूल कास्ट में 64 थी, अभी 96 हो चुकी हैं। तो ऐसे करते करते पहले 800 थी टोटल, अभी 1200 हो चुकी हैं। ये अभी ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी आ चुका है कि इनकी वैकेंसी जो है वो इंक्रीज़ कर दी गई है। इन सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। सेकंड, जो जिन भी कैंडिडेट ने तबला असिस्टेंट के लिए पेपर एग्ज़ाम दिया हुआ था, स्किल दिया हुआ था, उनका रिज़ल्ट आ चुका है। एक एक बंदा सेलेक्ट हुआ है जो कि शेड्यूल कास्ट में है। एक बंदा सेलेक्ट हुआ है उसमें, बाकी स्किल टेस्ट में कोई भी क्लियर नहीं कर पाया। ये उसकी नोटिफिकेशन है। उसके बाद में नोटिफिकेशन है जो भी बच्चे नोटिफिकेशन नंबर 5 2021 की में फिल करना चाहते थे फॉर्म, उनकी डेट भी अभी एक्सटेंडेड है, अभी भी चल रही है वो। जैसे जल शक्ति डिपार्टमेंट में 163 वैकेंसी है, हॉर्टिकल्चर में 198 है, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन फार्मर वेलफेयर में 101 है। तो इसको आप इजीली पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो। ये आपको मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूँगा। एज लिमिट आपको पता ही, ओपन मेरिट में 40 होती है, शेड्यूल कास्ट में 43 है, शेड्यूल ट्राइब में 43 है, तो आरबी में 43 है, आईबी एएलसी में 43 है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन बाकी सब में 43 है शेड्यूल कास्ट तक। तो फिज़िकली चैलेंज हैं जो उनको लिए 42 है, जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए 48 है, जो गवर्नमेंट सर्विस एम्प्लॉयड है उनके लिए 40 है। तो ये आप एडवर्टीज़ नंबर 05/2021 के लिए फ़िल कर सकते हैं। आपको पता तो है इसकी फ़ीस 350 रुपये है। सभी फॉर्म की जेकेएसएसबी फ़ीस 350 ही लेता है। ये मैं आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके बता देता हूँ। ये कुछ इसमें ये हाईलाइटेड है नोटिफिकेशन में। कैंडिडेट आर एडवाइज्ड इन देयर ओन इंटरेस्ट टू सबमिट ऑनलाइन एप्लीकेशन मच बिफोर द क्लोजिंग डेट नॉट। ये आपको जो भी आपकी लास्ट डेट है उससे पहले फिल करनी थी। लास्ट डेट में ना रश बड़ा ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से फॉर्म फिल करने में दिक्कत आती है। कभी कभी सबमिट नहीं होता, कभी कभी फ़ीस नहीं सबमिट होती, तो पहले पहले कर लिया करो सबमिट। ये उसकी ना जो एडवर्टाइज नंबर 5 है उसकी ये सभी वैकेंसी है। जूनियर इंजीनियर की है, हॉर्टिकल्चर टेक्नीशियन की है, उसके बाद हॉर्टिकल्चर टेक्नीशियन ग्रेड 4th की है, हॉर्टिकल्चर टेक्नीशियन की है, और भी बड़ी सारी वैकेंसीज हैं इसमें। शायद इसमें जूनियर टाइपिस्ट भी, ये देखिए जूनियर असिस्टेंट की भी है, 2 वैकेंसीज हैं जूनियर असिस्टेंट की ड्यूटी कैडर में। जम्मू एंड कश्मीर कैडर में 18 हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट की हैं ये। तो ये केएसएसबी की एक और नोटिफिकेशन, जो भी बच्चे जिन्होंने जिनका भी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उनके लिए एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिए गए हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी डालनी है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। जो भी बच्चे ना टाइपिंग टेस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे थे ना, उनकी 2 अलग अलग लिस्ट आई हैं अभी। इसमें एक लिस्ट निकली थी, उसमें बताया गया था, ये देखिए, नोटिफिकेशन रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर टाइप टेस्ट स्किल टेस्ट फेज़ 3 की भी लिस्ट आ चुकी है। फेज़ 2 फेज़ 3, जिन भी बच्चों का फेज़ 3 में 2 में नहीं आया था टाइपिंग के लिए, उसका 3 में आ गया होगा पक्का। तो जो फेज़ 3 है वो जिन कैंडिडेट का नाम एन लेटर से स्टार्ट होता है ना, उनके लिए आया हुआ अभी तक। तो अभी एंड तक के जितने भी बच्चे आप अपना देख लें, ऐसा ना हो कि आप मिस कर दें। तो आपने जितने भी फॉर्म फिल किए थे जेकेएसएसबी में सारे कैंसिल हो जाएंगे जूनियर असिस्टेंट के, अगर आप टाइपिंग टेस्ट नहीं दोगे।
तो अगर एक बार टाइपिंग टेस्ट मिस हो गया तो दोबारा इसकी डेट भी नहीं मिलेगी, नेक्स्ट आपको नहीं देने दिया जाएगा। बस इतना ही है इसमें, बाकी जो भी नोटिफिकेशन निकलेंगी उसके बारे में मैं आपको बताता रहूँगा। थैंक यू।